आमतौर पर यह जांचने के लिए कि कोई गंदा आदमी प्रजनन क्षमता रखता है या नहीं, उसे एक सुंदर युवती भेजी जाती है। मगर यह अजीब आदमी उस युवती में जरा भी दिलचस्पी नहीं दिखाता। इसके बजाय उसकी नजर उठाकर पास खड़े गार्ड को पकड़ लेता है। गार्ड समय पर संभलता है और इस बदसूरत जीव से बच जाता है जो लगभग महिला वैज्ञानिक का अपमान करने वाला था। मगर महिला वैज्ञानिक को इस आदमी के प्रति अजीब आकर्षण होने लगता है। वह उसे एक सुंदर युवती के साथ बाहर जाने का मौका देना चाहती है, लेकिन वह आदमी जंगली और अविकसित लोगों के साथ रहना नहीं चाहता। जैसे ही उसे मौका मिलता है, वह जमीन पर बैठकर कुछ लिखने की कोशिश करता है। दुर्भाग्य से महिला वैज्ञानिक यह दृश्य नहीं देख पाती, क्योंकि वैज्ञानिक विभाग के कुछ लोग आकर उसे वहां से ले जाते हैं। इस बीच एक आदिवासी आदमी उस जमीन पर लिखी चीज को मिटा देता है, जिससे विवाद छिड़ जाता है। इस झगड़े के कारण आदमी को फिर से उसका दर्जा घटा दिया जाता है और वह फिर से कैदी बना दिया जाता है।